अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है घुटनों के अंदर से जिनकी ग्रीस ख़त्म हो जाती है, उनके घुटनों के अंदर ग्रीस बनना शुरू हो जाएगी। आप इस फार्मूले को नोट कर ले और फ़ायदा उठाए। आपने लेना है शहद का जो छत्ता होता है, उसकी मोम आपने 100 ग्राम लेनी है। बड़ी पीपल, सूंठ, सूरंजान शीरी 25-25 ग्राम आपने बारीक पाउडर कर ले, कपड़े से छान ले। और ये जो मोम आपने शहद के छत्ते का लिया है, इसको आप फ्राई पैन के अंदर पिघला ले। जब ये अच्छी तरीके से पिघल कर फैल जाए, फिर आपने इसके अंदर ये जो पाउडर करके रख रखा है सूरंजान और सूंठ का और बड़ी पीपल का, इसके अंदर मिक्स कर ले। जब अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तो नीचे उतार ले और अपने हाथों के ऊपर पानी या घी लगाकर फटाफट इसकी मटर जितनी गोली बना ले। फटाफट एक गोली सुबह और एक गोली शाम आपने नीम गर्म दूध से लेनी है। आपके घुटनों के अंदर जो आपका वो चिकनाहट ख़त्म हो गई, यानी उसके अंदर का जो राला है वो ख़त्म हो गया, तो ये फ़ौरन बनना शुरू हो जाएगा। आपके घुटने कट कट करना बंद कर देंगे। और इसी के साथ आपने एक फार्मूला और इस्तेमाल कराना है। देसी लहसुन ले लेना है आपने, उसको छील ले। छील कर उसकी गिरी आपने 20 लेनी है। और 100 ग्राम आपने शहद, ओरिजिनल शहद के अंदर डाल दे आप ये 20 गिरिया। और उस जार का ढक्कन लगा दे आप एयर टाइट, यानी टाइट करके उसके अंदर हवा ना घुसे। और 7 दिन के लिए आप उसको धूप में रख दें। 7 दिन के बाद फिर आपने एक चम्मच में एक लहसुन की गिरी लेनी है और सुबह और शाम नीम गर्म दूध से इस्तेमाल करनी है। आप इन फार्मूलों को बनाएं और फ़ायदा उठाएं। आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी दबाएं, लाइक और शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।